नंबर 55 है, उसके पास भी RXZ है। वैलेंटिनो रॉसी के पास भी RXZ है। दिस इज़ वन ऑफ दी मोस्ट एपिक कलेक्शंस ऑफ राइडर्स। यू कैन से बहुत ही कम लोगों को मिलता है इसका मौका। ये बाइक का एक रखने वाला अगर आपको मेंटेन करके मिलने वाले बहुत कम मिलेंगे। सामने रोड का भी है, इसका भी है।